तो भाई अभी सुबह के 5:10 हो रहे हैं और अभी हम लोग अपनी निकलेंगे ट्रिप पे, एक शॉर्ट ट्रिप। काफ़ी टाइम बाद ये व्लॉग बन रही है, इसी बात पे एंड तक देखना, बहुत मज़े आने वाले हैं आज। तो भाई अभी हम लोग द्वारका के यहाँ पे आ रखे हैं बाकी बंदों को पिक करने के लिए। अगर बंदा आने वाला है, आवाज़ आ गई उसकी जावा की। तो भाई अभी हम लोग यहाँ पे आ रखे हैं, कुछ राइडर्स यहाँ पे भी हैं। अभी हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं, जस्ट पेट्रोल भरवा दिया। एक एक करके भाई बंदे आते जा रहे हैं, बहुत राइडर है भाई। तो भाई बंदे वापस आ रहे हैं, शायद वापस जा रहे हैं। पटाखे पड़ रही गाड़ी में, और उसकी बाइक ये है जो यहाँ का ग्रुप का लीडर है भाई। बहुत बढ़िया मॉडिफिकेशन है। राजवदा यहाँ का, यहाँ की सिटिंग भाई बहुत मज़ा आ रहा है। बहुत, मैं बता नहीं सकता, इतना मज़ा आ रहा है, क्या बताऊँ। From London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight, we will fly above the sky. तो वही हम लोग यहाँ तक आए, राजवदा दूर है अपने वहाँ से 75 किलोमीटर हम ट्रैवल करें। मन्नत जो जाने का सोचा था वो पीछे ही है, काफ़ी पीछे है, हम लोग तो उससे भी काफ़ी आगे आए हैं। हमारे साथ एक ब्लॉगर भी आ रखा है जिसपे R15 है, नाम पमी भाई सोया। तो हमारी राइडिंग के जो भी इसने ब्लॉग डालेगा ये बहुत जल्दी, तो वो दिख जाएगा भाई। ये बाइक मुझे अभी तक की सबसे बढ़िया प्यारी लगी, काफ़ी मॉडिफिकेशन करा रखी है इस बंदे ने। ये लॉयस इतने बढ़िया
जैसे सिलेंडर के होते हैं ना सुपर बाइक्स, वैसे ही इसने यहाँ पे भी ये सब लगा रखा है। जो 390 R15, ये भाई अपना ब्लॉगर। इसका मेरे को लगता था ये प्लास्टिक सीट है, बट ये भाई सॉफ्ट है। मेरे को पहले लगता है प्लास्टिक है, प्लास्टिक नहीं है। भाई अब हम लोग निकल रहे हैं और टाइम हो चुका है 10:20 हो रखे हैं, तो निकलते हैं, फिर पहुंच के करते हैं। तो भाई अब हम निकल चुके हैं वापस घर की तरफ, घर पहुंच के फिर करते हैं। ये अपने साथ में यहाँ से सी ऑफ करते हुए भाई टनल सबसे बेस्ट लगता है यार, बाइकर चले, हर एक बाइकर वाले को टनल। तो भाई ये हम पहुंच गए जनकपुरी। ओके चल भाई, इसका सी ऑफ हो गया। अब हम भी अपने अपने घर की तरफ निकल रहे हैं बस। तो भाई अभी हम पहुंच गए जनकपुरी। इसी के साथ अपनी ट्रिप खत्म हो गई है। और इसको एक सी ऑफ करना है, तो अभी रखते हैं चलाएंगे। ओके तो भाई अब हुआ क्या कि वहाँ पे जब थे सारे बाइकर्स थे, सबको अपना अपना लग जाना था, वो थोड़ा ज़्यादा देर रुक के जाते, तो हम 4 पहले ही निकल गए थे। भाई फाइनली घर पहुँचने वाले हैं। फाइनली घर पहुँचने वाले हैं, 12 बज गए, 12 से ऊपर हो गया। सुबह के निकले पड़े हैं भाई 4 बजे के, 4 नहीं सॉरी 5, सुबह के निकले पड़े 5 बजे। तो भाई अब हम पहुंच गए अपनी जगह पे, और अपनी ट्रिप 160 किलोमीटर कुछ हुई है। उस टाइम देखा था मैंने, तो 50 किलोमीटर में मैंने निकाली थी, और अभी 2 किलोमीटर सही था। जो भी है थक गए, रेगुलर नहीं रहता ना, इसलिए आदत नहीं है ऐसी। तो अपनी ट्रिप यहीं ख़त्म होती है। अगर अच्छी लगी वीडियो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट भी कर देना।